हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर कॉल पर आवाज़ डबल डबल आ रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। तो देखिए, करना क्या है, मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। थोड़ा नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स नाम से या ऐप मैनेजमेंट नाम से। इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऊपर ऑप्शन मिलेगा ऐप मैनेजमेंट या मैनेज ऐप नाम से, इस पर क्लिक करना है। अब सर्च बार में ऊपर क्लिक करके लिखना है फ़ोन। तो जैसे फ़ोन लिखेंगे फ़ोन वाला ऐप आ जाएगा, डॉलर वाला, इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपको स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज नाम का ऑप्शन मिलेगा। हमारे फ़ोन में यहाँ पर ऑप्शन है, आपके फ़ोन में यहीं पर मिलेगा या ऊपर यहाँ पर मिलेगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है, क्लियर डाटा कर देना है, इससे कोई भी नंबर आपका डिलीट नहीं होगा। फिर ओके कर देना है। फिर बैक आएंगे, यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप यहाँ से कर देना है। अब हम बैक आते हैं। आप चाहें तो अगर सर्च करने में अगर कोई प्रॉब्लम आएगी तो आप नीचे आएंगे, खोजेंगे ऐप तो मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर है, इस पर क्लिक करके आप यहाँ से भी कर सकते हैं। फिर होम स्क्रीन पर आना है। अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। फिर आप एक बार कॉल करके चेक कर लेना प्रॉब्लम सही हुआ है कि नहीं। इस तरीके से 100% सही हो जाएगा। अगर फिर भी सही नहीं हो रहा है तो दूसरा तरीका बताता हूँ। मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, सबसे नीचे आ जाना है, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग नाम का। इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का, इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो एक और ऑप्शन मिलेगा रीसेट फ़ोन नाम का, इस पर क्लिक करना है। तो ऊपर ऑप्शन है यहाँ पर रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स या रीसेट वाईफाई एंड ब्लूटूथ मोबाइल नेटवर्क। तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने से क्या होगा, आपके मोबाइल की जो नेटवर्क सेटिंग है रीसेट हो जाएगी। आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा, आपकी प्रॉब्लम केवल सही हो जाएगी। तो इस पर क्लिक करना है, मोबाइल का पैटर्न या पासवर्ड डाल देना है जो भी आप लगाए हैं होम स्क्रीन का। फिर आपको यहाँ पर रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से रीसेटिंग होगा। अब देखिए हम बैक आते हैं। अब आप चाहें तो अगर यहाँ देखिए सेटिंग में आने के बाद नीचे यहाँ सिस्टम सेटिंग या एडिशनल सेटिंग का अगर ऑप्शन नहीं मिलेगा तो आप सबसे ऊपर सेटिंग में ही सर्च बार में क्लिक करके रीसेट लिखेंगे, स्पेलिंग आप सही लिखना। तो यहाँ पर रीसेट नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके भी आप यहाँ से रीसेट कर सकते हैं। फिर अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ कर लेना, फिर स्विच ऑन करना। फिर आप कॉल पे कभी भी बात करेंगे तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। कभी कभी नेटवर्क सही ना होने के कारण भी ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। तो गाइस, आज को हम बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।